हेलो फ्रेंड्स, रेलवे एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए अच्छी खबर आ रही है। रेलवे बोर्ड ने एएलपी और टेक्नीशियन के पदों में बढ़ोतरी की है। पहले 26,502 पोस्ट थे, जो अब बढ़ाकर 60,000 कर दिया गया है। ये स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि 9 अगस्त से रेलवे का एग्ज़ाम होना है। रेलवे बोर्ड ने अपने सभी वेबसाइट पर इस वैकेंसी से संबंधित नोटिस जारी कर दिया है। आप रेलवे के किसी भी वेबसाइट पर जाकर नोटिस देख सकते हैं। चलिए आपको नोटिस दिखाते हैं, आखिर उसमें क्या कहा गया है। देखिए, ये है आरआरबी अहमदाबाद की वेबसाइट। यहाँ पर ये लिंक है जहाँ लिखा है रिक्तियों में वृद्धि संबंधित सूचना, मतलब नोटिस ऑफ इन्हांसमेंट ऑफ वैकेंसीज। इस पर क्लिक कर लेंगे, फिर नोटिस खुल जाएगा। यहाँ पर लिखा है आरआरबीज हैव नोटिफाइड 26,502 वैकेंसीज फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट लोको पायलट एंड टेक्नीशियंस। मतलब एएलपी और टेक्नीशियन के 26,502 वैकेंसीज की सूचना दी गई थी। फिर लिखा है दीज 26,502 वैकेंसीज आर लाइकली टू बी इंक्रीज टू अबाउट 60,000 वैकेंसीज। मतलब 26,502 पदों को बढ़ाकर 60,000 की जा सकती है। मतलब अभी वैकेंसी को बढ़ाया नहीं गया है, बढ़ाया जा सकता है। फिर लिखा है पोस्ट वाइज डिटेल्स ऑफ इन्हांस्ड वैकेंसीज विल बी एडवाइज्ड ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट्स ऑफ आरआरबीज इन ड्यू कोर्स। मतलब एएलपी और टेक्नीशियन की जो वैकेंसी बढ़ाने की बात कही गई है, उसके बारे में रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर जानकारी दे दी जाएगी। फिर लिखा है कैंडिडेट्स आर रिक्वेस्टेड टू विजिट द ऑफिशियल वेबसाइट्स ऑफ आरआरबीज रेगुलरली फॉर अपडेट्स। मतलब कैंडिडेट रेलवे के अपडेट के लिए रेगुलर ऑफिशियल वेबसाइट को देखते रहें। दोस्तों, इंक्रीज वैकेंसीज की जानकारी पीयूष गोयल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर भी दी है। अब जबकि 26,502 पद को बढ़ाकर 60,000 कर दिया गया है, तो इसका सिलेक्शन का चांस 2 गुना हो गया है। पहले सिलेक्शन का चांस 0.56% था, जो अब बढ़कर 1.27% हो गया है। अगर आप ठीक से तैयारी कर एग्ज़ाम देते हैं तो आपका सिलेक्शन होने के चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। थैंक यू।